इट पक्ना एवर मन पार्टी कार्यकर्ता इट पक कुछ दयचे इटव एक्सेप्ट मीडिया रिलेटेड पर्सन मीडिया रिलेटेड पर्सन एवर मन वालो वाल तपिस्ते एवर इकोव बीजेपी कार्यकर्ता वनक वेलानी वेलाली प्लीज चेर डिस्टर्बे उंटे प्रेस कांफरेंस बंद अयिपोतदि चाला क्लियर ये चेर कदिलिना प्रेस कांफरेंस बंद अयितदि एवर कार्यकर्ता वनकंग उंटे तर्वात कलवोच्चु नड्डगारु उंटारु प्रेस कांफरेंस अयिपोयिनाक कूडा नड्डगारु उंटारु फोटो दिगोच्चु प्लीज कार्यकर्तलंदरू बयट उंडंडि प्लीज सुधाकर् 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 ई डोर पेट्टेसि आ डोर ओपन चेसि आ डोर अंदर बयटिकि पंपि अंदर्नि अंदर्नि बयटिकि पंपि प्लीज नड्डगार इकड़े उंटारु तर्वात कूडा फोटो दिगोच्चु प्लीज अम्मा तल्ली मीरु एनकक पोंडि एनकक एनकक इकड़ोद्दु इक्कड असले वद्दु कार्यकर्ता बैठक प्लीज एवर लवर कार्यकर्ता मीडिया संबंध लेने वाले प्लीज उंटे नड्डगार चेप्पारु प्रेस कॉन्फ्रेंस कैंसिल अंदर बैठक प्लीज नड्डगार उंटारु तर्वात चाला सेपु माट्लाडोच्चु गंट सेपु उंटारु प्लीज अंदरू बैठक अंदर एवर उ लपल मन कार्यकर्ता एवर उ अरे सुधाकर् वे पैक पेर
ఎవ్వరు కూడా ఎనకల కార్యకర్త అన్న వచ్చేసారు అందరూ దయచేసి ఏమనుకోవద్దు ఎనక కార్యకర్తలు ఎవరు కూర్చోకండి దానివల్ల వచ్చే ఉపయోగం ఏమున్నా చెప్పండి ఎనక మహిళా కార్యకర్తలు ఏమున్నది ఉపయోగం అక్కడ ఎనక ఎందుకు మీరు తర్వాత టీవీలో చూసుకోవచ్చు మీతో దాంట్లో చూసుకోవచ్చు ఓన్లీ ప్రెస్ మీడియా వాళ్ళు మాత్రమే లోపల ఉండండి
మీడియా మిత్రులందరికీ స్వాగతం. వెనకాల ఎవరున్నా కూడా బీజేపీ కార్యకర్తలందరూ బయటికి వెళ్ళాలండి. ఒక చైర్ సప్పుడైనా సరే నడ్డ గారు ఊరుకోరు, ప్లీజ్ అందరూ బయటికి వెళ్ళండి. ప్రెస్ మిత్రులందరికీ స్వాగతం. ఈరోజు సాయంత్రం ప్రెస్ కాన్ఫరెన్స్ను ఉద్దేశించి భారతీయ జనతా పార్టీ జాతీయ అధ్యక్షులు, గౌరవ పార్లమెంట్ సభ్యులు శ్రీ ఈటల రాజేందర్ మన జేపీ నడ్డా గారు మాట్లాడతారు. కొంచెం కొంచెం ప్రొజెక్టర్ కనపడుతుంది, అయిపోయినా కూర్చోవచ్చు అన్న. ప్రొజెక్టర్ వెనక అయిపోయినాక కూర్చోవచ్చు. ప్రొజెక్టర్ ఉంటుంది వెనక. జేపీ నడ్డా గారు ప్రశ్న ఉద్దేశించి మాట్లాడతారు. వేదిక మీద ఉన్న సీనియర్ నాయకులు పరిచయం చేస్తాను. శ్రీ జి కిషన్ రెడ్డి గారు, గౌరవ కేంద్ర పర్యాటక సాంస్కృతిక మరియు ఈశాన్య రాష్ట్ర అభివృద్ధి శాఖ మంత్రులు మనతో ప్రెస్ కాన్ఫరెన్స్లో ఉన్నారు. వారితో పాటు శ్రీ తరుణ్ చుక్ గారు, బీజేపీ నేషనల్ జనరల్ సెక్రటరీ, అదేవిధంగా మన పార్టీ తెలంగాణ రాష్ట్ర ప్రభారి ఉన్నారు. వారి పక్కన డికే అరుణ గారు, భారతీయ జనతా పార్టీ జాతీయ ఉపాధ్యక్షులు, అదేవిధంగా డాక్టర్ లక్ష్మణ్ గారు, బీజేపీ బీసీ మోర్చా జాతీయ అధ్యక్షులు ఉన్నారు. శ్రీమతి విజయశాంతి గారు, బీజేపీ జాతీయ కార్యవర్గ సభ్యులు. శ్రీ వివేక్ వెంకటస్వామి గారు, బీజేపీ జాతీయ కార్యవర్గ సభ్యులు. శ్రీ జితేందర్ రెడ్డి గారు, మాజీ పార్లమెంట్ సభ్యులు, బీజేపీ జాతీయ కార్యవర్గ సభ్యులు. శ్రీ ఈట రాజేందర్ గారు, మాజీ మంత్రి, సీనియర్ ఎమ్మెల్యే, వారు మనతో పాటు ప్రెస్ కాన్ఫరెన్స్ ఉన్నారు. శ్రీ రఘునందన్ రావు గారు, ఎమ్మెల్యే, వారు కూడా మనతో పాటు ప్రెస్ కాన్ఫరెన్స్ ఉన్నారు. సుధాకర్ రెడ్డి గారు, బీజేపీ తమిళనాడు ఇన్ఛార్జు, వారు కూడా ఉన్నారు. వారితో పాటు శృతి గారు, ప్రేమేందర్ రెడ్డి గారు, ప్రదీప్ గారు, విజయరామారావు గారు, అదేవిధంగా రవీంద్ర నాయక్ గారు, సీనియర్ నాయకులందరూ పాల్గొంటున్నారు. శ్రీ నడ్డాజీని మాట్లాడాల్సిన కోరుతున్నాను. ఫ్రెండ్స్ ఫ్రమ్ ది మీడియా, మై సీనియర్ లీడర్స్ ఆన్ ది డయాస్, మై కలీగ్స్ అండ్ డియర్ ఫ్రెండ్స్, it is indeed a matter of great opportunity for me to have an interaction with you today. I had come to show my solidarity with the fight which the Telangana state BJP is fighting for the people and for the employees of Telangana state. आज मैं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जो तेलंगाना राज्य एम्प्लॉयज के लिए और लोगों के लिए जो जमीनी स्तर पर जो लड़ाई लड़ रहा है उसको समर्थन देने के लिए मैं आया था, लेकिन मुझे एयरपोर्ट पर ही जॉइंट कमिश्नर पुलिस मिस्टर कार्तिके, उन्होंने मुझे बताया कि यहाँ गवर्नमेंट ऑर्डर है कोरोना के नॉर्म्स को फॉलो करना, इसलिए आपको मैं ये बताने आया हूँ कि कोरोना नॉर्म्स को फॉलो किया जाए। मैंने उस समय उनसे कहा कि मैं कोरोना के सभी नॉर्म्स को फॉलो करूंगा और फॉलो करते हुए गांधी जी की मूर्ति पर जाकर फूल अर्चना करूंगा और प्रजातंत्र को ताकत मिले इसकी प्रार्थना करूंगा और इसके साथ साथ अपने तरफ से हम सारे नॉर्म्स को फॉलो करेंगे। The situation of the government was exposed at that point of time when I said, now do I have the permission? He said, I don't know. That means that the administration was only bent upon stopping me.
but they did not have the answer when I told them that I will go within the norms. And then they said, iska permission mere paas nahi hai, you are the best judge. Khair, I'm a person and my party is a disciplined party. We went there. Mahatma Gandhi ji ke aage humne phool archana arpit ki aur unse humne shakti bhi li aur prarthna bhi ki. Lekin ye sare process mein corona ko kis tarike se upyog karne ka prayas kiya yah yahan par bhali bhati dikhta hai. और मैं वहां जनसभा कर सकता था, लेकिन मैंने प्रोटोकॉल्स को फॉलो करते हुए और मैंने सोचा कि आपके माध्यम से, मीडिया के माध्यम से मैं अपनी बात को कहूंगा, और इसलिए आपको ऑन अ वेरी शॉर्ट नोटिस आई रिक्वेस्टेड ऑल ऑफ यू टू जॉइन मी फॉर द मीडिया ब्रीफिंग एंड यू हैव कम. आई मस्ट थैंक ऑल ऑफ यू. जहां तक तेलंगाना का सवाल है, केसीआर के नेतृत्व में चलने वाली सरकार गैर प्रजातांत्रिक तरीके से सरकार चल रही है. इट इज द मोस्ट अनडेमोक्रेटिक गवर्नमेंट विच इज फंक्शनिंग. इट इज द लास्ट टू डेज व्हाट एवर हैज हैपेंड, इट इज अ मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी. ये प्रजातंत्र की हत्या है जो पिछले दो दिनों में घटनाएं घटी हैं, और एक तरीके से डिक्टेटरशिप है, ऑटोक्रेसी है, तानाशाही है, और यह सरकार आकंठ भ्रष्टाचार में डूबी हुई डायनेस्टिक रूल यहां पर चल रहा है, परिवारवाद चल रहा है, वंशवाद चल रहा है, जिसकी सैद्धांतिक रूप से भारतीय जनता पार्टी लड़ाई लड़ रही है और लड़ेगी और अंतिम समय तक लड़ेगी, जब तक कि हम इस वंशवाद की सरकार को, भ्रष्टाचारी सरकार को, एंटी डेमोक्रेटिक सरकार को उखाड़ नहीं फेंकते हैं प्रजातांत्रिक तरीके से, तब तक ही हम लड़ाई लड़ेंगे. अब मैं बात करता हूं जो संजय बंडी जी के साथ हुआ. सबसे पहले आप सब लोग घटना जानते हैं, ये जो जियो ऑर्डर है 317, ये एंटी एम्प्लॉय है, ये एंटी पीपल है, और बीइंग इन ऑपोजिशन इट इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड माय अवर पार्टीज रिस्पॉन्सिबिलिटी टू फाइट फॉर द कॉज ऑफ द एम्प्लॉयज एंड फाइट फॉर द कॉज ऑफ पीपल. हम विपक्ष के होने के नाते ये हमारी नैतिक जिम्मेवारी है कि हम जनता की और कर्मचारियों की लड़ाई को निर्णायक मोड़ तक लड़े, और टीचर्स की, इंप्लॉयज यानी टीचर्स भी, बाकी लोगों के साथ भी जो ये जी ऑर्डर इंप्लीमेंट होता है. अब शांतिप्रिय ढंग से हम अपनी वॉइस को रख रहे थे. ऑन द प्रिटेक्स्ट ऑफ कोरोना, वैसे इनके मिनिस्टर्स हर जगह जनसभाएं भी कर रहे हैं और रैलियां भी कर रहे हैं और तो और प्रदर्शन भी कर रहे हैं, उन सब के लिए इनको छूट है. लेकिन ये जब बात आती है भारतीय जनता पार्टी की तो उसको रोकने का प्रयास होता है. संजय बंडी ने उस दिन शांतिप्रिय ढंग से धरना देने का तय किया था. इन्होंने कोरोना जियो रूल्स दिखाए. इस बात को ध्यान में रखते हुए संजय बंडी ने अपने एमपी वाले कार्यालय में रात का जागरण रखा, और जागरण शांतिप्रिय ढंग से रखा, और पुलिस ने पहले वहां इंप्लॉयज को, टीचर्स को आने से रोका, अरेस्टिंग की, और संजय बंडी जी के यहां उनके ऑफिस में जाकर गैस कटर से लेकर के स्टील के रॉड्स को और कोलेप्सिबल डोर्स को और बाकी दरवाजों को काटा. काटने के बाद अंदर घुसे, घुसने के बाद अश्रु गैस अंदर डाला, पहले वाटर कैनन चलाया, और फिर संजय बंडी को मैन हैंडल करते हुए
और कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज करते हुए संजय बंडी को अरेस्ट किया। ये अनडेमोक्रेटिक नॉर्म्स का जीता जागता तस्वीर है। आई एम अशेम्ड टू से दैट वी आर इन 21st सेंचुरी। रूल ऑफ लॉ में एक ऑटोक्रेटिक केसीआर किस तरीके से बिहेव कर रहे हैं, यह भी हमको ध्यान में रखना चाहिए। और मेरा ये चार्ज भी है कि केसीआर बौखला गए हैं। केसीआर ने अपना आपा खो लिया, ही हैज लॉस्ट हिज मेंटल बैलेंस। और ये तब हुआ है जब दुबाका में धमाका हुआ है और हुजूराबाद में हुजूर को फटका लगा है, इसने इनका मेंटल बैलेंस खो दिया है। ही हैज लॉस्ट हिज सेंस ऑफ प्रोपोर्शन द वे ही इज बिहेविंग। अभी मैं डेमोक्रेसी की बात कर रहा हूं, आपके यहां धरना चौक पर धरना देना बंद हो गया बाय गवर्नमेंट ऑर्डर्स एंड हाई कोर्ट हैड टू इंटरवीन एंड फर्स्ट टू टेक द अपॉर्चुनिटी वाज केसीआर हिमसेल्फ एज चीफ मिनिस्टर सिटिंग ऑन धरना। क्या ये कैसा प्रदेश है, किस टाइप के नॉर्म्स को लेकर के लोग काम कर रहे हैं? तो यह प्रश्न, इसको जनता तक पहुंचाना हमारी जिम्मेवारी है, उसको हम बिल्कुल पहुंचाएंगे, उसको हम करेंगे। ये हाई हैंडेडनेस और ये हाई हैंडेड जो एटीट्यूड है, इसके खिलाफ हम लड़ाई लड़ेंगे, ये हम कहना चाहते हैं। जहां तक करप्शन का सवाल है, मैंने 2 साल पहले भी आकर के कहा था कि दिस स्टेट इज प्रूविंग टू बी वन ऑफ द मोस्ट करप्ट स्टेट्स एंड ऑल अंडर द डायरेक्शन ऑफ चीफ मिनिस्टर। मैंने पहले भी कालेश्वरम के बारे में बातचीत की थी। कालेश्वरम हैज बिकम एन ATM फॉर KCR। हमारे हिंदी में कहते हैं कि ये दूध देने वाली गाय हो गई है। द ओरिजिनल प्रोजेक्ट वॉज ऑफ 36,000 crores, नाउ द प्रोजेक्ट इज 1,20,000 crores and the water has reached only his farmhouse and to none others. This is the situation. If I talk about Palamuru Rangareddy, inauguration ho gaya, paise lag gaye, ek drop water nahi pahuncha hai. This is the situation. Mission Bhagirathi, paisa lag chuka hai, ek drop water nahi pahuncha hai. This is the state of corruption, of height of corruption of KCR's government, which we have to understand. मैं बहुत से उदाहरण दे सकता हूं, but this is the most corrupt state and he is one of the most corrupt administrator, chief minister who is working. That is what I would like to say. As far as dynastic rule is concerned, beta, beti, bhanja, abhi pota tayar nahi hai, लेकिन हर एक तरीके से इट्स ए फैमिली रूल, इट्स ए डायनेस्टिक रूल एंड इट इज अ क्वेश्चन ऑन डेमोक्रेसी। ये प्रजातंत्र पर एक प्रश्न है और हम यह लड़ाई जनता को नीचे तक लड़ेंगे, ये हम आपको बताना चाहते हैं। जहां तक हमारी लड़ाई है, मैंने पहले भी कहा था, केसीआर साहब का जिस तरीके से उन्होंने संजय बंडी को अरेस्ट किया है, विनाश काले विपरीत बुद्धि एंड दिस इज धर्म युद्धम। हम ये धर्म की लड़ाई लड़ेंगे और प्रजातांत्रिक तरीके से लड़ेंगे। वी विल टेक ऑल लीगल रिकोर्स एंड वी विल टेक ऑल डेमोक्रेटिक थिंग्स, डेमोक्रेटिक मेथड्स। हम प्रजातांत्रिक तरीके से इस लड़ाई को निर्णायक मोड़ तक लड़ेंगे और हमारी भारतीय जनता पार्टी को कितना भी रोको, हम रुकने वाले नहीं हैं। अगर हमारे संजय बंडी को अरेस्ट किया है तो हमारा डेली धरना भी चलेगा, हम इसको आगे भी बढ़ाएंगे। आज मैंने शुरू किया है, कल कोई और आएंगे, लेकिन इस लड़ाई को हम निर्णायक मोड़ तक लड़ेंगे, ये हम आपको बताना चाहते हैं। जहां तक मैंने आपके साथ कहा कि राजनीतिक तरीके से लड़ेंगे, ये नेशनल पार्टी के तरीके के लिए
केसीआर जिस तरीके से बिहेव कर रहे हैं उसको उसका पर्दाफाश करना ये हमारी राष्ट्रीय जिम्मेवारी भी है और प्रादेशिक जिम्मेवारी भी है जिसको हम निभा रहे हैं। मैंने तो कोरोना के सारे नॉर्म्स फॉलो किए एंड दैट इज व्हाई योर पुलिस कमिश्नर डिड नॉट हैव एनी आंसर। ही थॉट दैट आई विल टेक लॉ एंड ऑर्डर इन माई ओन हैंड्स। वी नो हाउ टू फाइट डेमोक्रेटिकली एंड हाउ टू सी दैट वी डू नॉट ओवरस्टेप द लॉज बट एट द सेम टाइम हम प्रजातांत्रिक तरीके से लड़ते हैं। लेकिन आपने कोरोना कहा तो मैं हम हमेशा ये कहूंगा कि केसीआर कोरोना तो बहाना है, सही में तो प्रजलू को दबाना है। आप दबाने पर लगे हो, ये तेलंगाना की प्रजलू को आप दबा नहीं सकते, ये बहाना है कोरोना का। और मैं कहने के लिए नहीं कह रहा हूं, आपको एक छोटा सा सिर्फ आपकी मेमोरी को शार्पन करने के लिए थोड़ा सा मैं दृश्य आपको दिखाना चाहूंगा। आप जरा इसको भी देख लीजिए कि कोरोना की दुहाई देने वाले करोना वस्ते मास्क इच्छे पड़ती है करोना वस्ते अध्यक्ष ఇంతమందిని చూస్తే ఎంతమంది మనం అధ్యక్ష స్టాఫ్ మనం అంత కలిపి 100 రూపాయలు మంది ఉంది ఒక్కరికైనా మాస్క్ ఉన్నదా ఏంటి మనం చచ్చిపోతామే మరి ఏ ఒక్క ఆరోగ్య మంత్రి గారు కూడా దేవుడే వల్ల వారికి కూడా మాస్క్ లేదు మరి డాక్టర్లు ఎందుకంటే అందరికన్నా ముందు ఆయనకే కట్టాలి ఉంటే అవసరం ఉంటే ఇంతమంది లేనటువంటి మాస్క్ పట్టుకుంది ఈ మాస్క్ ఎందుకు అవసరం అవుతుంది అసలు కరోనా మన రాష్ట్రంలో రాలేదు రాలేదు అధ్యక్ష అది మన రాష్ట్రంలో పుట్టిన జబ్బు కాదు ఎక్కడో చైనా దేశంలో పుట్టాల పెట్టింది అయితే ప్రయాణాలు చేస్తారు కాబట్టి విమానాలు ఎక్కువైనాయి కాబట్టి ఓడలు ఎక్కువైనాయి కాబట్టి చేస్తారు కాబట్టి హార్కెల్ ఏమైనా వచ్చేది ఉంది హార్కెల్ కాదు హార్కెల్ పోయి ఇంకొక హార్కెల్ ఏమైనా వస్తే బాగుంటుంది అన్నోయిన వస్తా ఉంది దేశంలో ఇంత పెద్ద 130 కోట్ల మంది భారతదేశం ఇప్పటివరకు వచ్చింది 30-35 మందికే ఎంతమంది 31 మందికి వచ్చిందో ఇంత పెద్ద దేశం అలా ఒక్కడో తన్నా దరిద్రుడు మన దగ్గర చేసి కలవచ్చు ఆరు డైరెక్ట్ మన దగ్గర రాలే ఆ చైనాకి వెళ్ళి దుబాయ్ పోయి కలవెట్టి దుబాయ్ నుంచి బెంగళూరు పోయింది బెంగళూరు కలిపి మన హైదరాబాద్ వచ్చి రాగానే మన ఈడ రాయందర్ గారు దొరకబట్టి దొరకబట్టిన గాంధీనగర్ గారు స్పెషల్ వాళ్ళ పడేసి ట్రీట్మెంట్ ఇస్తాను రాత్రుడు వయచ్చిండు ఏం బా ఆయన కూడా మంచిగా భక్తులు అధ్యక్ష తక్కువే పడతలేదు ఇప్పటి వరకు తెలంగాణ రాష్ట్రంలో సింగల్ మనిషికి కరోనా వ్యాధి రాలేదు రాలేదు భగవంతుడు మాకు ఎంత శక్తి ఇచ్చిండో అవసరం तो कोरोना तो बहाना है, प्रजलू को दबाना है और हम ये लड़ाई निर्णायक मोड़ तक लड़ेंगे। मैं अपनी बात यहीं पर समाप्त करता हूं, बट ये लड़ाई प्रजातांत्रिक तरीके से अंतिम निर्णायक मोड़ तक डिसाइसिव एंड तक लड़ी जाएगी और वी विल एक्सपोज केसीआर, वी विल एक्सपोज हिज करप्ट प्रैक्टिसेस, वी विल एक्सपोज। और आने वाले समय में दुबाके जैसे धमाके भी होंगे और हुजूराबाद जैसे हुजूर को फटका भी लगेगा। जीएचएमसी आपके सामने है, एक पर एक हमको आप लोगों का आशीर्वाद मिल रहा है। भारतीय जनता पार्टी इज एन आइडियोलॉजिकल बेस्ड पार्टी विथ ए मिशन एंड वी विल गो अहेड विथ अवर मिशन, दैट इज व्हाट आई हैव टू से। मैंने मित्रों अपनी बात यहीं समाप्त की है। मैं वहाँ जनसभा में नॉर्म्स को तोड़ना नहीं चाहता था, इसलिए मैंने वहाँ भाषण नहीं दिया, विच आई प्रॉमिस्ड टू मिस्टर द जॉइंट सेक्रेटरी मिस्टर कार्तिके, लेकिन जॉइंट कमिश्नर। मैं अपनी बात यहीं समाप्त करता हूँ और आप सब के माध्यम से तेलंगाना की जनता से निवेदन करता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी को आप इस लड़ाई में, इम्प्लॉयज की लड़ाई में, टीचर्स की लड़ाई में, जनता की लड़ाई में आप आशीर्वाद दीजिए और
ये जो ऑटोक्रेटिक जीओआई 317 निकला है इसको वापस लेने तक हम लड़ाई लड़ेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। ये दिस विल कंटिन्यू ऑन डे टू डे बेसिस। टुमारो समबडी एल्स इज गोइंग टू कम, डे आफ्टर टुमारो समबडी एल्स इज गोइंग टू कम। हम ये धरना चालू रखेंगे और हम इस बात को लड़ाई लड़ते रहेंगे। संजय बंडी को अरेस्ट करना अनडेमोक्रेटिक है, किसी नॉर्म्स के तहत नहीं आता है। जिस तरीके से किया गया वह प्रजातंत्र के लिए एक बहुत बड़ी चोट है और उसकी भी लड़ाई हम लीगली ह्यूमन राइट्स कमीशन से लेकर के सब जगह लड़ेंगे। किनसे हम उसके बारे में बात करेंगे क्योंकि अदर प्रोग्राम्स भी हैं, उसके साथ हम उसको एसिमिलेट करेंगे। ऐसा है, कांग्रेस का ये काम है न खुद काम करना न किसी को करने देना और दिशा को भ्रमित करना। हम दिशा जानते हैं, डायरेक्शन जानते हैं, केसीआर से लड़ेगी तो बीजेपी ही लड़ेगी और सफल होगी। किसके बारे में? हाँ हाँ करेंगे, बिल्कुल करेंगे। लोकसभा विल स्पीकर विल टेक एक्शन अकॉर्डिंगली। दिल्ली बीजेपी यू सी दैट इज हिज स्ट्रैटेजी बट आवर लीडर्स आर नॉट दे आर वेरी मैच्योर लीडर्स एंड दैट इज व्हाई यू कैन सी दैट डेली न्यू वेरी पीपल हु आर ग्राउंड हु हैव गॉट स्ट्रॉन्ग base, they are joining BJP and this is being done by the mature leaders of BJP only and that is why the BJP is becoming stronger day by day. About KCR? See, today I would like to focus on KCR. When I go to Delhi, I'll talk to KJ about KJ.